तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सत्यम। आप देख रहे हैं सुपर टेक सत्यम। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं एक गेमिंग कंसोल का आपको अनबॉक्सिंग दिखाने वाला हूं और उसको कैसे इस्तेमाल करें, कैसे गेम खेल सकते हैं। उसमें 20,000 से प्लस आपको गेम मिल जाएगा और उसका प्राइस आपको 1700 तक मिल जाएगा। और जो PS5 का जो गेमिंग कंसोल आता है, जो रिमोट रहता है, एकदम ऐसा ही आपको क्वालिटी मिलेगा, मतलब ऐसा देखने में लगेगा। और उसमें आपको एक गेमिंग स्टिक मिलेगा जिसमें कि आप उसमें 20,000 गेम खेल सकते हैं, मतलब 20,000 गेम उसमें है और उसको आप प्ले कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार का बॉक्स में आता है। इसका ही मैं अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा, इसे कैसे यूज करते हैं सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो यहीं से शुरू करते हैं, बिना करे आपको बोर। चलते हैं, हमने वीडियो किस प्रकार का पैकेजिंग में आता है और मैं ये अमेजोन से ऑर्डर किया हूँ और इसका मुझे प्राइस 1749 रुपया लगा है। और आपको मैं कम प्राइस में, 1700 से भी कम प्राइस में ये मिल जाएगा। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक से आप बाय कर सकते हैं, आपको 1700 से भी कम में मिल जाएगा। और कुछ इस प्रकार का ये पैकेजिंग में आता है और इसका एक डब्बा रहता है और कुछ इस प्रकार का ये डब्बा में आता है। यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा 2.4G वायरलेस यानी गीगाहर्ट्ज वायरलेस 3D रॉकेट स्पेशल गेम लिखा हुआ मिल जाता है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आप पढ़ सकते हैं और लिखा हुआ मिल जाता है 3D 4K और डबल रॉकर कंट्रोल। कुछ इस प्रकार का आपको इसमें कंट्रोलर मिल जाता है। इस तरह का आपको गेमिंग स्टिक मिल जाता है। तो कुछ इस प्रकार का ये पैकेजिंग में आता है। यहाँ पर भी गेमिंग स्टिक का फोटो बना हुआ है और इस साइड भी गेमिंग स्टिक का फोटो बना हुआ है और कंसोल का फोटो बना हुआ है। और पीछे के साइड आपको मिल जाता है कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ, इसमें भी गेमिंग स्टिक और कंसोल का फोटो बना हुआ है। और यहाँ पर आपको मैन्युफैक्चर मिल जाता है, प्रोडक्ट फीचर मिल जाता है और इसमें 20,000 प्लस गेम आपको मिल जाता है। इसमें आपको एक 64 GB का मेमोरी मिल जाता है और इसका प्राइस लिखा हुआ है 2,999 रुपया, लेकिन आपको 1700 के लगभग में ये मिल जाएगा। कुछ इस प्रकार का ये बॉक्स है और बॉक्स को ऐसे ओपन करता हूँ तो ओपन करने के बाद आपको दो कंसोल मिल जाता है जो कि कुछ इस प्रकार का पैकेजिंग में आता है और बहुत ही अच्छा क्वालिटी का आपको कंसोल मिल जाता है कुछ इस प्रकार का। यहाँ से कंसोल, इसमें आपको बटन मिल जाता है ढेर सारा और यहाँ पर आपको दो बैटरी, पेंसिल बैटरी लगाने का ऑप्शन मिल जाता है। तो दो बैटरी इसमें लगाना है और इसे बंद कर देना है और इसमें भी आपको दो बैटरी ही लगाना है। तो कुछ इस प्रकार का दो कंसोल मिल जाता है, दो रिमोट मिल जाता है और इसमें आपको यहाँ पर भी दो बैटरी लगा देना है। दो बैटरी दोनों में लगाना है, पेंसिल बैटरी। और इसका मैं पूरा यूज आपको बताऊंगा, कैसे यूज करना है, कैसे क्या करना है। अभी अनबॉक्सिंग दिखा देता हूँ कुछ इस प्रकार से। इसे अभी साइड में रखते हैं और ये रिमोट का आपको वायरलेस रिसीवर मिल जाता है कुछ इस प्रकार का। ये रिसीवर आपको, ये गेमिंग स्टिक जो है इसमें लगाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, वहां पर आपको ऐसे करके रिसीवर लगा दो, ये दोनों कनेक्ट हो जाएगा। और कनेक्ट करने के लिए भी मैं बता दूंगा कैसे ये कनेक्ट करना है। इसमें आपको HDMI केबल मिल जाता है, HDMI केबल से आप कनेक्ट कर सकते हैं। और एक आपको माइक्रो USB केबल मिल जाता है, इसे यहाँ पर माइक्रो USB केबल को इंसर्ट कर देना है और इसे आपको पावर देना है। इसको आपको पावर देना है और ये लगाना है अपना टीवी में। तो सब कुछ मैं दिखाऊंगा कैसे आपको यूज करना है। और एक आपको HDMI कन्वर्टर भी मिल जाता है कि अगर आपका टीवी में ये लगाने का जगह नहीं है तो आप इसे HDMI में लगा सकते हैं और फिर इतना लंबा आपका तार हो गया और इसे आप लगा सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से इसे यूज करना है। इसको आपको क्या करना है कि टीवी में लगाना है HDMI केबल में और इसको आपको पावर देना है टीवी में ही से। टाइप ए पोर्ट रहता है उसमें आपको लगाना है, दोनों टीवी में ही लगाना है। और टीवी में भी आप यूज कर सकते हैं, प्रोजेक्टर में भी यूज कर सकते हैं, आप जैसा चाहे उस तरह का आप यूज कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार का ये है। तो इसे साइड में रखते हैं और कुछ बॉक्स में नहीं मिलता है और दिखा देता हूँ। और एक आपको यूजर मैन्यू मिल जाता है जो कि चाइनीज में और इंग्लिश में आपको मिल जाता है। कुछ इस प्रकार का इंग्लिश में आप पढ़ सकते हैं और चाइनीज में है। तो इसे भी साइड में रखते हैं और सब कुछ आपको मैं दिखाता हूँ। अब मैं आपको ये जो भी गेमिंग कंसोल है और गेमिंग स्टिक है, ये आपको मैं टीवी में लगा के दिखाता हूँ कि कैसा इसका क्वालिटी है, कैसा आपको देखने में लगता है, कैसे आप गेम खेल सकते हैं, कैसे आपको इसका प्रॉपर गेमिंग स्टिक मिल जाता है। इसे कैसे यूज करना है मैं बता देता हूँ। इसे यहाँ से आपको ढक्कन खोलना है, HDMI दिखाई देगा। तो इसको क्या करना है, आपको जो ये HDMI केबल कन्वर्टर मिला है इसे आपको यहाँ से लगा देना है इसमें। और इसमें लगाने के बाद कुछ इस प्रकार का आपको मिल जाएगा, HDMI केबल टाइप का मिल जाएगा, उसे आपको टीवी में लगाना है। तो और आपको एक और काम करना है, जो ये गेमिंग स्टिक है इसमें पीछे के साइड आपको एक रिसीवर मिल जाता है, कंट्रोलर का रिसीवर। वो रिसीवर आपको इसमें यहाँ पर लगा देना है। तो कुछ इस प्रकार से ये रिसीवर आपको यहाँ पर लगा देना है। इसमें आपको दो कंट्रोलर जो मिला है, उस कंट्रोलर का ये रिसीवर है। और एक आपको USB
एक आपको यूएसबी केबल मिल जाता है कुछ इस प्रकार का, इसे भी आपको यही इसमें लगा देना है। और ये आपको यूएसबी पोर्ट में लगाना है टीवी में, और ये एचडीएमआई पोर्ट में आपको टीवी में लगाना है। तो मैं ये लगा आपको पोर्ट मिल जाता है, और यहाँ पर आपको ये यूएसबी पोर्ट में ये घुसा देना है यूएसबी केबल, और एचडीएमआई पोर्ट में आपको एचडीएमआई केबल इसमें लगा देना है कुछ इस प्रकार से। बस आपका सेटअप कंप्लीट हो गया। ये देखिए इसमें लाइट जल चुका है, इसमें ब्लू लाइट जल चुका है। सेटअप आपका कंप्लीट। जो गेमिंग कंसोल आपको मिल जाता है, यहाँ पर आपको 2 बैटरी लगाना है कुछ इस प्रकार से दोनों में, और मैं 2 बैटरी इसमें लगा देता हूँ। 2 बैटरी इसमें लगा दिया हूँ, और एक और जो गेमिंग कंसोल है कुछ इस प्रकार का, इसमें भी आपको 2 बैटरी लगा देना है। दो बैटरी कुछ इस प्रकार से लगाना है, और कुछ इस प्रकार से ये गेमिंग कंसोल हो गया। आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको नीचे में दोनों में दिखाई दे रहा होगा ऑन ऑफ बटन, तो आपको यहाँ पर इसे यहाँ पर ऑन और ऑफ दिखाई दे रहा होगा, ऑन और ऑफ। तो आपको यहाँ से इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर लाइट दिखाई देगा, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से लाइट से ऑन ऑफ आपको बटन मिल जाता है, इसे यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको ब्लू एंड रेड लाइट दिखाई देगा जलता हुआ कुछ इस प्रकार से, तो समझ जाइए कि ये ऑन हो गया। अब मैं इसका फंक्शन आपको सिखा देता हूँ। तो ये देखिए लेफ्ट 1 लेफ्ट 2 बटन है, और राइट 1 राइट 2 बटन है, और ये ऊपर नीचे और आगे पीछे करने का बटन है। ये सिलेक्ट करने का बटन है, ये मोड चेंज करने का बटन है, और ये स्टार्ट करने का बटन है। और इससे आप फाइट कर सकते हैं, ये उछलने का और फाइट करने का ये बटन है। तो कुछ इस प्रकार से ये सेटअप हो गया है। और अब आपको मैं टीवी में लगा के इसमें एक्सटर्नल में जाना है, और आपको HDMI पोर्ट में चले जाना है। तो यहाँ देखिए HDMI 1 लिखा रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से ये खुला हुआ दिखाई दे देगा, टीवी में दिखाई देता है। और रिमोट देखने के लिए आपको रिमोट में कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। आपको एक रिमोट कनेक्ट होगा तो रेड ग्लो करेगा, और एक रिमोट कनेक्ट होगा तो इसमें आपको ब्लू लाइट ग्लो करेगा। दोनों में आपको रेड एंड ब्लू लाइट ग्लो करेगा, मतलब कनेक्ट हो गया है। और आपको अगर रिमोट में ब्लू लाइट एंड रेड लाइट ऑन करने के बाद, ये ऑन करने के बाद भी नहीं ग्लो कर रहा है, तो आपको यहाँ से एक बार स्टार्ट बटन क्लिक कर देना है, तो आपको ग्लो करने लगेगा। देख सकते हैं नीचे में आपको दिखाई दे रहा होगा कि स्टार्ट करने के लिए वाई आपको क्लिक करना है, और एक्स रेंडम के लिए और ए सिलेक्ट के लिए क्लिक करना है। जो रिमोट में एक्स ए बी वाई ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें आपको क्लिक कर देना है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ आपको कितना सारा गेम इसमें मिल जाता है। तो ऑल गेम में मैं जाके दिखा देता हूँ। ऑल गेम में मैं आके दिखा दे रहा हूँ। इसमें आपको बी से बैक होगा, वाई से सर्च होगा, और एक्स से सेव स्टार्ट और फेवरेट होगा, और ए से गेम ऑप्शन होल्ड, और सिस्टम जो ये चारों है ऊपर नीचे डाइवर्ट करने का वो हो जाएगा। और आपको मैं दिखा देता हूँ कि कितना सारा इसमें गेम है, पूरा मैं करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं को 20,457 गेम आपको मिल जाता है। कुछ इस प्रकार से ये सब गेम है, और आपको बहुत सारा इसमें गेम मिल जाता है, और आप सब कुछ खेल सकते हैं। मैं अभी आपको एक आध गेम खेल के दिखाता हूँ से। ये आप यूज कर सकते हैं रिमोट से ही, ये रिमोट से। और खेलने के लिए आपको क्या करना है कि ए पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं ये गेम कुछ इस प्रकार से ऑन होता है, और क्वालिटी अच्छा ही है। आप वीडियो में देख ही रहे होंगे कैसा क्वालिटी का आपको इसमें गेम मिल जाता है। ये आपको सिलेक्ट करने का बटन आ गया कि आप कौन सा लेना चाहते हैं। तो मैं अभी ये वाला लेता हूँ। इसको सिलेक्ट करने के लिए आपको ए पर क्लिक कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से इसमें साउंड क्वालिटी भी है, और कुछ ऐसा क्वालिटी का आपको गेम मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं फाइट करने के लिए, आपको ए बी एक्स से आपको फाइट करना है,
और इससे आप इधर उधर भी जा सकते हैं। आपको फाइट करने के लिए कुछ इस प्रकार से आप गेम खेल सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इस गेम में हार चुका हूँ और एक और राउंड हो गया है, तो दूसरा राउंड में खेल लेता हूँ तब तक ले। तो दूसरा राउंड में मैं हार चुका हूँ। तो अभी मैं फोकस नहीं कर पाया खेलने पर, क्योंकि अभी ये रिकॉर्ड भी हो रहा है और गेम भी मैं खेल रहा हूँ, दोनों चीज़ हो रहा है, इसलिए मैं फोकस नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि दोनों एक साथ करना नहीं होता है। गेम था, देख सकते हैं, और आप कोई भी गेम खेल सकते हैं। जैसे ये है किंग ऑफ फाइटिंग, तो इसे मैं एक बार खेल के आपको दिखाता हूँ। करना है ए जो है ए पर क्लिक कर देना है। ए पर क्लिक कीजिएगा तो ऐसा कुछ लोडिंग होने लगेगा। तो नॉर्मल क्वालिटी का आपको गेम मिल जाता है और 20,000 प्लस गेम मिलता है। तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करना है। सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करने के बाद फिर से एक बार सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करना है और स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर देना है, और आपको ए पर क्लिक करना है और कुछ इस प्रकार से है, आप इसमें चुन सकते हैं। तो आप कोई भी इंसान को चुन सकते हैं, जैसे मैं इसे चुन लिया हूँ और ए से आपको चुन लेना है। तो मैं 3 को चुन लिया हूँ और तीनों को चुनने के बाद फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको चुन लेना है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड कौन होगा, और फिर से ये पर क्लिक करना है और तो गेम देखिए ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद राउंड 1 हो गया है। तो कुछ इस प्रकार से ए एक्स बी ये सबसे आपको खेल लेना है। और तो देख सकते हैं पहला राउंड में जीत चुका हूँ, और पहला राउंड का विनर जो है चैंग, ये आपको दिखाई देगा। तो पहला राउंड में जीत चुका हूँ। ये 3 राउंड होगा, तीनों राउंड में आपको खेल के दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं दूसरा राउंड में हार चुका हूँ। तो दूसरा राउंड में ये जो रोबोट है वो जीत चुका है, मैरी जो नाम है वो जीत चुका है। और तीसरा राउंड में आपको खेल के दिखाता हूँ। इसमें 3 राउंड है, 3 राउंड में 2 राउंड जो जीतेगा वो विनर होगा। तो आप देख सकते हैं 2 राउंड में जीत चुका हूँ। तो 2 राउंड जीत चुका हूँ तो विनर हो गया, गेम ओवर हुआ और विनर मैं हूँ। तो स्कोर मेरा हुआ 24,100। और अब मैं बैक चल जाता हूँ, और एक मोड जो बटन है, मोड बटन से भी आप बैक जा सकते हैं। तो मोड बटन से मैं बैक हो गया हूँ। कुछ इस प्रकार का ये गेम है और बहुत सारा गेम है, तो आप इसे खेल सकते हैं। और एक एक करके मैं एक एक करके बहुत दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, तो वीडियो को यही खत्म। इस प्रकार का गेमिंग कंसोल था। आपको कैसा लगा ये वीडियो, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। अगर आपको इसे बाय करना है तो बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।